हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू द सिलेक्शन क्लासेस। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे और CGL 2019 की नॉर्मलाइजेशन की थू के बाद में SSC ने एक और नोटिफिकेशन जारी करा है, जहाँ पर 15 सितंबर और 16 सितंबर दो इम्पॉर्टेंट डेट 15 और 16 सितंबर 2021 को 2019 वालों का CGL वालों का स्किल टेस्ट मतलब CPT और DST टेस्ट कंडक्ट कराएगी SSC। ऑल ओवर इंडिया होगा। 2 दिन में ये जो प्रोसीजर है वो ख़त्म हो जाएगा। तो जितने भी एस्पायरेंट्स एलिजिबल हैं टायर 4 के लिए या फिर स्किल टेस्ट के लिए, वो अपनी कमर कस लो। करीब करीब 2 महीने SSC ने आपको दिए हैं, तो इन 2 महीनों में आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है। क्यों प्रिपरेशन कर रहा हूँ बता रहा हूँ, क्योंकि DST में आपको टाइपिंग करनी है और CPT में दोस्तों टाइपिंग के साथ साथ आपको एक्सेल की जानकारी और पावर पॉइंट की जानकारी वो भी सीखनी है, यदि आपको वो नहीं आती है। तो इम्पॉर्टेंट दोस्तों ये है कि ऐसा इसको लाइटली नहीं ले सकते, ठीक है। ये भी जो फेज़ है एग्ज़ाम का वो भी इम्पॉर्टेंट फेज़ है और यहाँ से भी बच्चे स्क्रीन होते हैं। तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि शॉर्ट हो जाना है कि भैया हम तो यहाँ तक पहुँच गए तो हमें जॉब मिल जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो इसलिए ये भी एक इम्पॉर्टेंट फेज़ है, तो डोंट टेक इट वेरी इजीली और वेरी लाइटली। बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बता रहा हूँ दोस्तों। अब थोड़ा सा यदि मैं बात करूँ CPT और टेस्ट स्किल टेस्ट क्या होता है, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड करी थी 18 वालों के लिए, वही दोस्तों 19 वालों के लिए भी रहेगा, सिर्फ जो सेशन चेंज हो गया 19 वालों का, ठीक है। तो यदि वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं द सिलेक्शन क्लासेस को, वहाँ भी वो वीडियो दोस्तों आपको मिल जाएगी। यदि बात करते हैं दोस्तों एक ओवरव्यू देने की, यदि मैं कोशिश करूँ कि भैया क्या होता है CPT और क्या होता है DST, तो एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ जो कि आपको थोड़ी जानकारी हो जाए, और उसके बाद आपको टिप्स बताऊँगा कि किस तरह से आप अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं और किस तरह से आप पावर पॉइंट और एक्सेल में थोड़ा सा अच्छा कर सकते हैं यदि हम एग्जाम की बात करें तो हमें पता है दोस्तों कि जो SSC है जब टायर 3 का रिजल्ट जारी करती है तो 4 लिस्ट जारी करती है। लिस्ट नंबर 1, 2, 3, 4, ठीक है। तो लिस्ट नंबर 1 AO की होती है, लिस्ट नंबर 2 JSO की होती है और लिस्ट नंबर 3 दोस्तों CPT वालों की है और लिस्ट नंबर 4 सबकी होती है। एक तरह से CPT मतलब ये कहने का मतलब है जो 4200-4600 ग्रेड पे वाली जॉब है उनके लिए दोस्तों लिस्ट 3 होती है, और लिस्ट 4 जो 2400, 2600, 2800 ग्रेड पे वाली जॉब है उनके लिए होती है, ठीक है। अब यदि हम बात करें तो जो बच्चे AO के लिए है क्वालिफाई कर चुके हैं, मतलब जिनका लिस्ट 1 में नाम है, उनका ना CPT होगा ना उनका टेस्ट होगा। JSO वालों का ना CPT ना टेस्ट। तो जिन बच्चों का नाम इसमें है लिस्ट 1 में या लिस्ट 2 में, उनको तो टेंशन फ्री हो जाना है। बट ये बात बिल्कुल जाहिर है कि यदि उनको पोस्ट मिलेगी तो JSO या AO की मिलेगी, बट यदि वो दूसरी जॉब चाहते हैं तो आपको फिर CPT और टेस्ट में अपने आप को इन्वॉल्व होना पड़ेगा या करना पड़ेगा, ठीक है। तो CPT दोस्तों लिस्ट 3 वालों की और लिस्ट 4 वालों की नहीं होगी। लिस्ट 4 वालों का टेस्ट होगा और लिस्ट 4 वालों का टेस्ट होगा, लिस्ट 3 वालों का CPT होगा। इतनी बात जानकारी आपको मैंने बता दी। अब क्या है, थोड़ा सा CPT और टेस्ट को भी समझ लेते हैं कि क्या होता है CPT और क्या होता है DST। DST होता है, यदि हम CPT की फुल फॉर्म की बात करें, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, डेटा एंट्री स्किल टेस्ट बोलते हैं DEST, ठीक है, डेटा एंट्री स्किल टेस्ट। अब CPT में दोस्तों 3 मॉड्यूल होते हैं। टाइपिंग, MS एक्सेल और MS पावर पॉइंट। और जो DST होता है उसमें सिर्फ दोस्तों टाइपिंग होती है। एक और इम्पॉर्टेंट बात इनमें अंतर क्या है कि CPT जिसका होगा उसको टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपकी CPT की टाइपिंग रहेगी वही SSC DST के लिए कंसिडर कर लेगी। क्योंकि ऐसा नहीं है कि
जिन बच्चों का नाम लिस्ट 3 में है वो 4 में नहीं होगा। कुछ बच्चे कॉमन भी होते हैं, 1 में भी होंगे, 2 में भी, 3 में भी, 4 में। उनकी मर्जी है कि वो किस जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो यदि आप CPT दे देंगे तो ये मान के चलिए आपका टेस्ट भी हो जाएगा, तो टेस्ट के लिए आपको दोबारा नहीं जाना, पहली बात, ठीक है। और जो बच्चे सिर्फ टेस्ट के लिए हैं, जिन बच्चों का नाम सिर्फ लिस्ट 4 में है, उनको तो भैया DST देना ही देना है, ठीक है। यदि आपने DST नहीं दिया तो आप एक तरह से एलिजिबिलिटी अपनी खो देंगे फाइनल सिलेक्शन के लिए। तो ये तो अंतर हुआ। अब दोस्तों टाइपिंग की यदि मैं बात करूं तो SSC आपसे 15 मिनट में 2000 की डिप्रेशन मांगता है। क्या बोला मैंने? 15 मिनट में 2000 की डिप्रेशन आपसे SSC मांगता है। मतलब यदि मान लो आपने लिखा AND एंड, तो एंड में 3 की डिप्रेशन है, AND, उसके बाद स्पेस रहेगा। तो प्रोसीजर क्या होता है SSC का, CPT लेने का या डैश लेने का? वो आपको एक पेपर देगा और उस पेपर पे पैराग्राफ लिखा होगा, करीब 2000 की डिप्रेशन उसमें होंगे। आपको वो सिस्टम पे क्या करना है, टाइप करना है। और सिस्टम पे टाइप करने के बाद आपको उसमें सिस्टम के नीचे वो सारी चीज़ें जो शीट रहेगी, आपको अपना नाम, रोल नंबर, वो वहाँ पे गाइडलाइंस आपको मिल जाएंगी। उस गाइडलाइंस को दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंटली फॉलो करना है। और जो SSC के जो पर्सनल है, जो कि आपको एग्जाम कंडक्ट करा रहे हैं, उनकी बातों को बड़ा ध्यान से सुनना है और उनको ओवरऑल करने की कोशिश मत करना, बिकॉज दे कैन डिवार यू। तो उनकी बातों को ध्यान से सुनना है, ठीक है, उनकी बातों को ध्यान से सुनना है। तो मैंने आपको बताया टाइपिंग करनी है। तो टाइपिंग दोस्तों एक तो होता है, यदि आप टाइपिंग में अच्छे हैं तो बहुत अच्छी बात है, बट यदि आपको टाइपिंग में प्रॉब्लम है तो आप अपनी टाइपिंग की स्पीड को कैसे बढ़ाएं। तो सबसे पहले तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि 2 महीने हैं आपके पास। यदि आप 2000 की डिप्रेशन ही कर पाते हैं तो इसको करीब करीब आपको दोस्तों 2600 से 2700 करना पड़ेगा, क्योंकि यदि आप घर पे 2600-2700 की डिप्रेशन कर पाएंगे तब जाके एग्जाम में आप 2000 की डिप्रेशन बड़े प्यार से कर पाएंगे। दूसरी बात, जब आप टाइपिंग करते हैं तो एरर को मिनिमाइज करिए, क्योंकि एरर ही दोस्तों, एरर के थ्रू ही SSC स्क्रीनिंग करता है। जिसके ज़्यादा एरर होते हैं उसको SSC क्या करता है, एक तरह से एक्सपेल कर देता है वहाँ से, प्रोसीजर से। वो इसको बच्चे को आगे नहीं बढ़ने देता, क्योंकि एरर के बेसिस पे ही आपका स्क्रीनिंग होता है। तो एरर को मिनिमाइज करिए। दूसरी बात क्या है कि लाइन बाय लाइन का ध्यान रखिए, क्योंकि क्या होता है, आपने पहली लाइन लिखी, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, चौथी लाइन, पेपर में ये लाइन लिखी हुई है, आपने फर्स्ट के बाद 3 लिख दी, आपकी कंसंट्रेशन अच्छी नहीं है, तो आपके जितने भी वो की डिप्रेशन है वो सब एरर में काउंट हो जाएंगे। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट बहुत बात है कि पहली लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, इसलिए जब भी आप टाइपिंग करें तो आप एक पेपर ले लें, चाहे इंग्लिश का न्यूज़पेपर ले लें, चाहे बुक का कोई पैराग्राफ ले लें, ठीक है। आप ये कोशिश ना करें कि आपको कोई बोले तो आप टाइप करें, नहीं, आपको पेपर लेना है, उसमें से देखना है, फिर टाइप करना है, देखना है, टाइप करना है, देखना है, टाइप करना है। उससे आपकी कंसंट्रेशन भी बढ़ेगी और एक जो एग्जाम का फील भी आएगा कि वहाँ पे एग्जाम होगा या टाइपिंग होगी तो किस तरह से होगी। इंपॉर्टेंट बात दोस्तों बता रहा हूँ, ठीक है। एक्सेल, हाँ, एक और बात कि यदि आप टाइपिंग सीख रहे हैं लैपटॉप से तो ना ही सीखो, क्योंकि SSC के वहाँ पर जो लैब्स होती हैं कंप्यूटर की, वहाँ पर ऊबड़ खाबड़ बड़े मतलब बेकार कीबोर्ड सिस्टम मिलते हैं। तो अपने आप को जो डेस्कटॉप वाला कीबोर्ड है वहाँ पर अडेप्ट करिए, उससे टाइपिंग करिए। और टाइपिंग दोस्तों MS उस पर वर्ड पे ना करें, नोटपैड का इस्तेमाल करें, ठीक है। नोटपैड एक सॉफ्टवेयर होता है कंप्यूटर के अंदर, नोटपैड खोलिए और फिर टाइपिंग करना शुरू करिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि MS वर्ड पे, क्योंकि जो SSC का सिस्टम होता है वो वर्ड नहीं होता है, कुछ और ही सिस्टम होता है। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ नोटपैड का इस्तेमाल करिए, क्योंकि जब आप MS वर्ड पे टाइपिंग कर रही हैं तो आपको ये भी पता रहेगा यार ये बोल्ड है, ये अलाइनमेंट है, बट नोटपैड पे आपको उस तरह से कुछ नहीं मिलेगा। तो आपको अलाइनमेंट भी खुद करना पड़ेगा, बोल्ड भी खुद करना पड़ेगा। इसके लिए आपको थोड़ी सी कमांड सीखनी पड़ेगी शॉर्टकट। कंट्रोल B से बोल्ड होता है, कंट्रोल X से कट होता है, कंट्रोल Z से बैक होता है, कंट्रोल Y से रीडो होता है, अंडू होता है, वो सब आपको थोड़ी सी कमांड भी सीखनी पड़ेगी, ठीक है। ये सारी जानकारी आपको टाइपिंग के लिए ज़रूरी है। तो मैंने आपको बता दिया, कम से कम 2600-2700 आप की डिप्रेशन लगाइए, तब जाके आप 2000 वहाँ पर की डिप्रेशन निकाल पाएंगे, क्योंकि एग्जाम का प्रेशर भी होता है दोस्तों। घर पे तो कोई प्रेशर नहीं है, आप आराम से पढ़े हैं, टाइपिंग करते जा रहे हैं, बट वहाँ पर दोस्तों एग्जाम का प्रेशर होता है। MS एक्सेल और पावर पॉइंट, ठीक है। उसके लिए जो माइक्रोसॉफ्ट के 2 सॉफ्टवेयर हैं, MS एक्सेल और पावर पॉइंट, इसमें दोस्तों कुछ बेसिक फॉर्मूले आप सीख सकते हैं, एवरेज निकालना, डिफरेंस निकालना, प्लस करना, ठीक है। यदि मान लो यदि हम स्प्रेडशीट की बात करते हैं, SSC ने बोला है कि आपको इनको प्लस करना है, तो आपको मैनुअली प्लस नहीं करना 4 3 7 तो 9,
गलत। जो फॉर्मूला है वो लगाना है MS एक्सेल में दोस्तों, वो फॉर्मूला होता है सम का, ठीक है। तो आपको लिखना पड़ेगा A to C। यदि आप टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो आप मुझे बता देना, कोशिश करूंगा मैं कि स्क्रीन शेयरिंग के थ्रू आपको थोड़ी एक्सेल की जानकारी दे पाऊँ, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, क्योंकि यदि आपको अच्छी पोस्ट चाहिए इनकम टैक्स वगैरह की, जो इंस्पेक्टर वाली पोस्ट होती है, आपको CPT क्लियर करना ही पड़ेगा, ठीक है, नहीं तो आप नेक्स्ट के लिए ही रह जाएंगे। सेम दोस्तों पावर पॉइंट में होता है आपको प्रेजेंटेशन, आप कल को अधिकारी बन जाएंगे तो हो सकता है आपको प्रेजेंटेशन देनी पड़े। तो दोस्तों प्रेजेंटेशन के लिए आपको पावर पॉइंट का इस्तेमाल करना आना चाहिए कि कैसे प्रेजेंटेशन होती है, कैसे उसमें एनिमेशन लगाते हैं, किस तरह से बुलेट्स लगाते हैं, किस तरह से बैकग्राउंड चेंज करते हैं, कैसे बोल्ड करते हैं, सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए कि हम स्लाइड को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, स्लाइड का रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है, स्लाइड कैसे बनती है, वो आपको पावर पॉइंट में दोस्तों सीखना पड़ेगा। डिटेल वीडियो मैंने पहले ही बना चुका हूँ 2018 वालों के लिए, आप वही वीडियो देख लेना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर बच्चों का वैक्सीनेशन हो रहा है, बच्चे थोड़ा रोते हैं यहाँ पर दोस्तों, ठीक है, तो आप थोड़ा उसको इग्नोर करिए। तो ये सारी जानकारी दोस्तों मैंने टेस्ट और CPT की बताई। यदि आपका कोई डाउट रह गया तो आप मुझे कमेंट कर देना, तो आपका डाउट भी क्लियर करूँगा। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम एक अच्छी अपडेट के साथ में, नई अपडेट के साथ में। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, और वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक और शेयर करो, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। तो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन अपना ध्यान रखिए एंड प्लीज़ पढ़ते रहिए, और जो मैंने आपको बताया प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए दोस्तों। कम से कम टाइपिंग तो आपको सीखनी ही पड़ेगी, बिना टाइपिंग के आप फेज़ 4 को क्लियर नहीं कर सकते। तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।